मध्य प्रदेश और राजस्थान में कफ सिरप से हो रही नवजात शिशुओं की और बच्चों की मौत को देखते हुए अब राज्य सरकारें एक्शन मोड में आ गई हैं। उत्तर प्रदेश के असिस्टेंट कमिश्नर ने सभी जिलों के ड्रग इंस्पेक्टर को फार्मा कंपनी से लेकर मेडिकल स्टोर में मौजूद कफ सिरप की सैंपलिंग करने और उन्हें चिन्हित कर जानलेवा कफ सिरप को जब्त करने के आदेश दिए हैं। स्वास्थ्य विभाग ने सभी मेडिकल स्टोर्स और अस्पतालों में मौजूद कफ सिरप के नमूने लेकर तुरंत टेस्ट के लिए उन्हें लखनऊ लैब भेजने के लिए भी कहा है। इसके साथ ही मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स से कफ सिरप के साथ साथ उसमें उपयोग होने वाले प्रोपिलीन ग्लाइकोल का भी नमूना जांच के लिए लखनऊ लैब भेजा जाए, ये भी आदेश दिए गए हैं। मध्य प्रदेश, केरल, तमिलनाडु के बाद अब महाराष्ट्र ने भी कोल्ड्रिफ कफ सिरप को बैन कर दिया है। साथ ही गुजरात और उत्तराखंड सरकार ने इस पर जांच के आदेश दे दिए हैं। इस सिरप से अब तक मध्य प्रदेश में 16 बच्चों ने जान गंवाई है, जबकि राजस्थान में 3 बच्चों की मौत हो चुकी है।